أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم dear students السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اصل میں یہ کافی مشکل مرحلہ تھا لیپ ٹاپ کے ذریعے میں کوشش کر رہا تھا کہ یہ ہو جائے لیکن وہاں پہ یہ پاسیبل نہیں ہو سکا اس لیے اب میں نے پھر موبائل سے کوشش کی ہے تو بہرحال اب یہ کنیکٹ ہو گیا ہوں میں لیکن پھر بھی کچھ مسائل جو ہیں وہ آ رہے ہیں سامنے تو ان کا اب حل کیا ہے یہ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کا حل کیا نکالنا ہے یہ سیٹ ہی نہیں ہو پا رہا موبائل بھی ایک جگہ پہ رک نہیں رہا جی آپ تھوڑا سا مجھے کائنڈلی بتائیں کہ کیا میری آواز آپ لوگوں کو آ رہی ہے اچھی طرح کیا میں مجھے پتہ چل سکتا ہے کہ آپ میری آواز جو ہے وہ سن رہے ہیں یا نہیں جی تھینک یو سو مچ اللہ بلیس یو آل میرا خیال ہے سمر عباس آپ کی طیبہ امجد ہے سہر بھٹی ہے اور یہ مجھے تین پارٹیسپینٹس ہیں آپ اگر کہتے ہیں تو ویٹ کر لیتے ہیں ادروائز ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں اور جو باسط سلیم بھی آ گیا ہے جی ہم اس کو شروع کرتے ہیں میرا خیال ہے پھر جن لوگوں نے جو بعد میں اس میں انٹر ہوتے رہیں گے ان کو ہم ویلکم کرتے رہیں گے بنیادی طور پر آج کا جو یہ سیشن ہے یہ میں نے ارینج کیا تھا آپ لوگوں کو کچھ ٹپس دینے کے لیے کچھ معلومات دینے کے لیے کہ ہم لیکچرشپ کی تیاری جو ہے اور خصوصی طور پہ پولیٹیکل سائنس میں اور پاکستان اسٹڈیز میں اور سیوکس میں ہم اس کو کس طرح مینیج کر سکتے ہیں کس طرح ہم اس کو چلا سکتے ہیں تو اس حوالے سے میں بنیادی طور پہ آپ کو کچھ معلومات دینا چاہ رہا تھا یہ کنیکٹ ہو رہے ہیں ابھی کافی سارے لوگ آ رہے ہیں تو دیکھتے ہیں اب کتنے مزید آتے ہیں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ انفارم کرتا جاؤں کہ اس کا جو پیٹرن ہے پیپر کا وہ کیا ہوگا پیپر پیٹرن یہ 100 نمبر کا ملٹیپل چوائسز پہ بیسڈ ایک کوسچن پیپر ہوگا آپ کا اور اس میں جو آپ کے سبجیکٹس ہیں چاہے آپ پولیٹیکل سائنس میں اپیئر ہو رہے ہیں یا آپ اس میں اپیئر ہو رہے ہیں پاکستان اسٹڈیز میں یا آپ سوکس میں اپیئر ہو رہے ہیں سوکس اور پولیٹیکل سائنس تو آپ سمجھیں کہ ایک ہی چیز ہے اس میں ہم زیادہ اختلاف جو ہے یا زیادہ ڈفرینس نہیں ہے جو اس میں اختلاف ہوگا میں وہ آپ کو بتا دوں گا فی الحال اس میں آپ یوں سمجھیں کہ کوئی اختلاف نہیں ہے سبجیکٹ جو ہے اس کے کوسچن جو ہوں گے وہ آلموسٹ ہوں گے 80 یعنی 80% آف دا ٹوٹل پیپر ول بی بیسڈ آن دی سبجیکٹ جس میں آپ اپیئر ہونے جا رہے ہیں یعنی 100 نمبر ہیں 80 نمبر کے سوال آپ کے اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ جو کوسچنز ہوں گے اور اس کے علاوہ باقی جو 20 مارکس ہیں وہ جنرل نالج بیسڈ ہوں گے اور جنرل نالج میں آپ ایوری ڈے سائنسز بھی آ سکتی ہے اسلامک سے کوسچن بھی آ سکتے ہیں اس میں جو ہے کرنٹ افیئرز کے بارے میں بھی پوچھا جا سکتا ہے اس میں پاکستان کی جغرافی سے ریلیٹڈ کوئی چھوٹا موٹا سوال جو ہے وہ پوچھا جا سکتا ہے تو یہ انگلش لینگویج کی جو بیسک سٹرکچرز ہوتے ہیں یعنی کسی پریپوزیشن کا استعمال یا مطلب لینگویج کے بارے میں جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں کوئی پیئر آف ورڈز جو ہیں اس کے بارے میں سیمیلر ورڈز کے بارے میں یا جو اپوزٹ ورڈز ہوتے ہیں ان کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے تو یہ 20 نمبر بنیادی طور پر ان پہ مشتمل ہوں گے ان سوالوں پہ مشتمل ہوں گے جو مختلف جگہوں سے وہ کلیکٹ کریں گے مختلف چیزوں سے اس کا تعلق ہوگا انگلش بھی ہوگی اسلامک اسٹڈیز بھی ہوگی اور اس میں یقیناً جو ہے
बेसिक इंग्लिश भी होगी और करंट अफेयर्स भी होंगे। इसके अलावा एक और चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि हर क्वेश्चन आपका जो है ये हर क्वेश्चन है ये एक नंबर का होगा, यानी आप 100 क्वेश्चन हैं तो इट मीन्स आपका जो पेपर जो है वो 100 मार्क, और इसमें से एक नंबर मिलेगा। गलत करते हैं तो नेगेटिव मार्क होती है, यानी एक सवाल का जो एक नंबर है तो जब वो गलत हो जाता है ऑप्शन तो उसका 0.25 नंबर कट जाता है, यानी आपके एग्रीगेट जो मार्क्स होते हैं उनमें से वो इतने कट जाते हैं, या फिर बाज़ औक़ात 0.05 भी 0.5 भी कटते हैं, यानी आधा नंबर जो है वो कटता है। तो ये हर दफ़ा ये एक जो इसकी सूरत हाल है वो मुख्तलिफ ही होती है। अमूमी तौर पर 0.25% होता है, यानी 0.25 कटता है एक सवाल अगर गलत हो, और अगर दो सवाल गलत हूँ तो आधा नंबर, चार सवाल गलत हूँ तो एक पूरा नंबर जो है वो कट जाता है। लेकिन किसी दफ़ा ये भी हो सकता है और हुआ है कि उन्होंने 0.5 जो मार्क्स हैं वो नेगेटिव मार्किंग रखी हुई, यानी अगर दो सवाल गलत हैं तो एक नंबर कट जाता है। तो इसलिए कोशिश ये करनी है कि हम जो भी तैयारी करें, जो भी हम चीज़ें जो हैं उनको टच करें और जिस ऑप्शन पे भी टच करें तो हम कंफर्म कर लें कि ये ऑप्शन दुरुस्त है, अदरवाइज हम नंबर लूज भी करेंगे। ये नहीं है सिर्फ कि हम नंबर जो हैं उनको जो नंबर आने हैं वो आने हैं और जो हम अगर हम गलत करेंगे तो कोई कटेगा नहीं, तो नेगेटिव मार्किंग भी होती है, तो ये बात जो है आपने जहन में रखी है। इस तरह टोटल आपके 100 मार्क्स हैं जिनका आपने पेपर देना है और जिसमें आपने अपेयर होना है। अब मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाह रहा हूँ कि आपने करना क्या है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपने बड़े जहन में रखनी है, उनमें सबसे पहली चीज़ जो आपने तैयारी शुरू करनी है, कल से भी अगर आप इसको शुरू करते हैं तो सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने एक टाइम टेबल एडजस्ट करना है, और कोशिश ये करें कि ये ऐसा टाइम टेबल हो जिसमें आप रोज़ाना की बुनियाद पे आपकी वहाँ उस पीरियड में कोई मसरूफियत ना, और एटलीस्ट ये कम अज़ कम मैं कह रहा हूँ कि आपको 3 घंटे एक दिन में ज़रूर पढ़ना चाहिए, एटलीस्ट 3 आवर्स। ये और ये टाइम अपनी मर्ज़ी से आप सेट कर लें, जो भी जिस टाइम पे भी आप फ्रेश होते हैं, जिस टाइम पे भी आप फारिग होते हैं, उस टाइम पे इसको मैनेज कर लें। 3 घंटे एटलीस्ट आपने मैनेज करने हैं, और 3 घंटों में काफ़ी अगर आप कोशिश करेंगे तो, अभी हमारे पास टाइम है, मेरे ख्याल है 1 महीना तो इंशाल्लाह होगा हमारे पास, अगर ज़्यादा नहीं है तो इसमें बड़ी आसानी से आप कोशिश करके इसको कर सकते हैं। दूसरा, अगर कहीं पे आप लोग इकट्ठे हैं, कुछ दोस्त अहबाब इकट्ठे हैं, तो कोशिश करें कि ग्रुप्स की सूरत में बैठ के स्टडी करें। अब तो ग्रुपें भी मेरा ख्याल है कोई मसला नहीं है, जूम पे हो सकती है, व्हाट्सएप पे भी उसको एक 3-4 लोग जो हैं उसका उसकी उनकी चैटिंग हो सकती है। तो इस तरह अगर आप ग्रुप स्टडी करेंगे तो उससे और ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको शायद आप इग्नोर कर गए हों, लेकिन दूसरे अहबाब जो हैं जिनके साथ आप डिस्कशन कर रहे हैं वो उसको इम्पॉर्टेंट समझते हों, तो वहाँ पे वो चीज़ें जब डिस्कस होती हैं तो उससे एक तो जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो बड़े क्लियर होते हैं, जहाँ पे कोई एम्बिग्विटी होती है वो क्लियर हो जाती है, और जहाँ पे कोई मसला होता है वो भी आप बड़ी आसानी के साथ अपने दोस्तों से शेयर करके उनसे आप वो सीख लेते हैं। तो ग्रुप स्टडी जो है ये करें कोशिश। टाइम टेबल ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, टाइम सेट करें अपना, आपने कम अज़ कम 3 घंटे दिन में अपना टाइम जो है उसको एडजस्ट करना है कि हम किन 3 घंटों में जहाँ पे आप रिलैक्स फील करते हैं और फ्रेश होते हैं, सुबह का टाइम है या शाम का टाइम है, जिसमें आप बेहतर समझते हैं अपनी लोकेशन के मुताबिक और अपनी जो आपकी मसरूफियात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, और दूसरी ग्रुप स्टडी, और फिर तीसरी चीज़ जो है वो है फोकस ऑन इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स। ये जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इनके अभी मैं थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगा कि ये क्या चीज़ हैं और इसका मतलब क्या है, तो उस पे आपने फोकस करना है। खामखा के जो लंबी चौड़ी स्टडीज़ हैं उनमें नहीं जाना, जो चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं हमने उन्हीं को देखना है, और जो इस हवाले से हमारे टेस्ट के हवाले से इम्पॉर्टेंट हैं हमने उनको देखना है। तीसरी चौथी चीज़ जो है ये अमूमी तौर पर आपको मार्केट में बहुत सारी मिल जाती हैं, डोगर्स पब्लिशर्स और भट्टी पब्लिशर्स और कारवान और जहांगीर्स और बेशुमार गाइड्स मिलती हैं। देखिए गाइड गाइड ही होती है, गाइड जो है वो कोई अच्छा सोर्स नहीं है, गाइड गाइड ही होती है और उसको आप गाइड ही समझें।
उसमें ये आपने देखा होगा कि जब हम जब भी कभी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से या दूसरे जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन है या केपी पब्लिक सर्विस कमीशन है, बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन, जब भी सीटें उनकी तरफ से अनाउंस होती हैं तो ये मार्केट में रातों रात 1-2-3 दिनों में मार्केट में बुक्स आना शुरू हो जाती हैं। अब आप खुद अंदाज़ा करें कि ये ऐसी बुक्स होती हैं जो बगैर रिसर्च के लिखी जाती हैं, और जहरी बात है फिर जब इस तरह की होगी सूरत हाल तो फिर उसमें गलतियां जो हैं वो होगी। और मैंने खुद बहुत सारी किताबें देखी हैं, उनमें बेशुमार गलतियां होती हैं। और इससे नुकसान क्या होता है, इससे नुकसान स्टूडेंट को होता है क्योंकि वो बिलीव करता है कि ये सब कुछ ठीक है लेकिन वो ठीक नहीं होता। इस वजह से फिर नुकसान अल्टीमेटली उसी स्टूडेंट का होता है जो पेपर अटैम्प्ट करने जा रहा होता है। तो इसलिए कोशिश ये करनी है कि जो भी आप मटेरियल लें वो मैं जिस तरह आपको समझाऊंगा आप उस तरह का मटेरियल जो है उसको इस्तेमाल करें। महज मार्केट से ये जो बुक्स हैं इनको खरीदना जो ठेके पे लिखवाई जाती हैं इसी तरह ही कहना चाहिए, क्योंकि वो मेरे नज़दीक वो काबिल कबूल नहीं है। और उनको अगर आपने देखना भी है तो फिर आप एंड पे जाके जब आपकी सारी तैयारी जिस तरह मैं आपको गाइड करूँगा, जब ये सारी तैयारी आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो तब आपने उसको जाके देखना है इनको जाके। और फिर आपको अंदाजा होगा जब आप थारोली आपने पढ़ा हुआ होगा तो फिर आपको अंदाजा होगा कि आपने क्या पढ़ा है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। फिर उसकी अंडरस्टैंडिंग आपको होगी तब आपको पता चलेगा कि ये आंसर जो है ये ठीक है और ये आंसर जो है वो ठीक नहीं है। तो रट्टा नहीं लगाना। चौथी चीज रट्टा, इन इन ये जो जब हम मल्टीपल चॉइसेस को सिर्फ जस्ट एक ऐसी बुक खरीद लेते हैं जो मल्टीपल चॉइसेस पे बेस करती होती है तो उसमें फिर हमने वो ऑप्शन याद करने पड़ते हैं, रट्टा लगाना पड़ता है, और रट्टा लगाएंगे तो भूलेंगे क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि इतने हजारों की तादाद में वो क्वेश्चंस हैं उनको आप याद रख सकें। तो मेरा ख्याल ये है कि रट्टा लगाने की बजाय कंसेप्चुअल स्टडी अगर आप करेंगे तो वो ज़्यादा वैलिड भी होगी और उसका ज़्यादा बेहतरीन आपको फायदा भी होगा। तो आपने कभी भी रट्टा नहीं लगाना। पांचवी बात यह है कि देख के ये तो बहुत वसीह कोर्स है, अपने हवास नहीं खो देने। देखिए आपकी तरह के बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इसी कमीशन के जरिए सिलेक्ट होते हैं, हजारों की तादाद में होते हैं, लेकिन आप ये ना समझें कि आप हजारों की तादाद में हैं तो हमारा उसमें नंबर कैसे आएगा। मेहनत से आएगा, हिम्मत से आएगा, हवास बाख्ता नहीं होना, कोशिश करनी है और अल्टीमेटली अल्लाह आपको अपनी कोशिश का जो है वो रिजल्ट वो पॉजिटिवली देगा। सिर्फ आप डटे रहें, कोशिश करें, और इंशाल्लाह जब हम कोशिश करेंगे तो उसका रिस्पांस इंशाल्लाह पॉजिटिव आएगा। तो हवास बाख्ता नहीं होना। और एक कोशिश ये करनी है कि अगर आपको कहीं से मिलते हैं पास्ट जो पेपर्स हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के, अमूमी तौर पर वो आउट नहीं करते चूंकि जब वो आपको शीट देते हैं जिस पे क्वेश्चन लिखे होते हैं तो वो शीट फिर वापस ले ली जाती है, तो बाहर कुछ लोगों के पास वो होते भी हैं, आउट हो भी जाते हैं, इंटरनेट से भी आपको मे भी दस्तियाब हों, तो आप कोशिश करें कि वो आपको मिल जाए। अदरवाइज मॉडल पेपर्स पढ़े हैं, बेशुमार पढ़े हैं, आप उनको मॉडल पेपर को लें और उनको सॉल्व करें, उनको उनको लाजमी देखते रहना है। उससे आपकी एक तो प्रैक्टिस होगी और आपको चीज़ों का इल्म होगा और आप चीज़ों को बेहतर तरीके से वहां पे परफॉर्म कर पाएंगे। और आखिरी बात यह है कि सर्दियों का मौसम भी है और मौसम जो है वो अपने असरात छोड़ रहा है, तो आपने कोशिश ये करनी है कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि अगर आप सेहतमंद नहीं होंगे तो तैयारी प्रॉपरली नहीं हो पाएगी। तो ये चीज़ें जो हैं अपनी सेहत, आपकी सेहत यानी जैसे वो कहते हैं ना कि अगर आपकी बॉडी जो है वो हेल्दी है तो ऑटोमेटिकली उसका असर जहन पे पड़ता है, आपका जहन भी हेल्दी रहता है। तो अपने आप को हेल्दी रखना है, कोशिश ये करनी है कि किसी भी किस्म की ऐसी इन्वायरमेंट में ना जाएं जिससे आपकी तबीयत खराब होने का एहतमाल हो। तो तबीयत की खराबी जो है उससे कोशिश करनी है कि आप बचें। अब हम असल मौजू की तरफ आते हैं। ये चीज़ें तो जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज करनी थी कर दी, अब हम असल मौजू की तरफ आते हैं। पेपर पैटर्न मैंने आपको बता दिया, अब हमने तैयारी कैसे करनी है। देखिए ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसको आपने बड़े गौर से सुनना भी है और इस पे अमल भी करना है, इसको लाइट नहीं लेना। आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने इंटरमीडिएट में सिविक्स नाम का एक सब्जेक्ट होता है उसको आपने नहीं पढ़ा होगा। आपने अब करना क्या है, ये जो सिविक्स की दो बुक्स होती हैं, एक हम फर्स्ट ईयर में पढ़ाते हैं और एक हम सेकंड ईयर में पढ़ाते हैं,
ये दोनों बुक्स आपने खरीदनी है, और कोशिश ये करें कि आप इंग्लिश में खरीदें, क्योंकि आपका पेपर जो है वो अंग्रेजी में होगा और उसको जो टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में वहाँ पे पेपर्स में होंगी वो आपको अगर समझ नहीं आएंगी तो ये पॉसिबल नहीं है कि आप उसको सही तरीके से अटेम्प्ट कर सकें। जब आपको क्वेश्चन ही समझ नहीं आएगा तो फिर उसको सॉल्व करना तो बड़ा मुश्किल काम होता है। तो आपने सिविक्स की दोनों बुक्स खरीदनी है। ये आपको पंजाब टेक्स बुक बोर्ड की पब्लिश्ड बुक जो है वो आपको मिल जाएंगी मार्केट से, ये अंग्रेजी में भी मिल जाती है और बड़ी आसानी से मिल जाती है, कहीं से भी खरीद लें, छोटे से छोटे शहर में दस्तियाब है इंग्लिश उर्दू दोनों वर्जन में। अदरवाइज अगर उर्दू वर्जन नहीं भी आपके लिए अवेलेबल इंग्लिश वर्जन तो उसको किसी साथ के शहर में, जैसे अब हम सरगोधा में बैठे हैं तो अगर सिलावाली में या भलवाल में अवेलेबल नहीं है तो सरगोधा में है तो आप किसी ऐसी जगह पे उस ऐसी जगह से उसको ले सकते हैं जो थोड़ा सा करीबी आपके बड़ा शहर है, वहां से आपको इंग्लिश वर्जन भी मिल जाएगा, उसको आपने लाजमी पढ़ना है। अब ये जो पहला उसका हिस्सा है ना सिविक्स का जो हम फर्स्ट ईयर में पढ़ाते हैं वो बुनियादी तौर पर मुआशरे, सोसाइटी और स्टेट के बारे में है, और उसमें वो तमाम फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो हमने आगे जाके हायर स्टडीज में जाके पढ़ने होते हैं। वो इब्तदाई स्टेज होती है और वहीं पर हमें जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनकी समझ आती है और वहीं पर हमें वो कॉन्सेप्ट जो है वो अंडरस्टैंडेबल होते हैं। तो इसलिए इन दोनों बुक्स को आपने पढ़ना है, और ये हम एक शेड्यूल बनाएंगे इंशाअल्लाह, और उस शेड्यूल के मुताबिक मैं वो जो बुक्स हैं आपको दूंगा, उस पे हम बकायदा लेक्चर मैं कोशिश करूंगा कि आपको डिलीवर करूं, और जो चीज़ें मुश्किल होंगी या जिनकी अंडरस्टैंडिंग लाजमी आपको करनी चाहिए उनकी एक्सप्लेनेशन जो हैं वो मैं आपको करके दूंगा, और कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल जो है वो आपकी समझ में आए। अच्छा, अब ये दो बुक्स मैंने आपको बता दी, ये पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की पब्लिश्ड बुक हैं, जहरी बात है दूसरे प्रोविंसेस के जो टेक्स्ट बुक बोर्ड्स हैं उनकी भी होंगी, तो वो अपने टेक्स्ट बोर्ड जो हैं उनकी पब्लिश्ड बुक जो हैं जो सरकारी सतह पे पब्लिश की जाती हैं उनको आपने खरीदना। ये कोई महंगी भी नहीं है, मेरे ख्याल 100-150 रुपए की एक एक मिल जाएगी। तो ये बुक्स आपने खरीदनी है, इनको पढ़ना है, और जो इम्पोर्टेंट उसमें चीजें हैं उनको आपने हाईलाइट करना है। बल्कि कोशिश करें कि आप एक रजिस्टर खरीदें, उसमें ये जो कॉन्सेप्ट हैं, ये जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं उनको आप लिखें और सवाल की शक्ल में, और उसके सामने उसका एक जो सही आंसर है वो उसके सामने रख दें। तो इस तरह अगर आप करेंगे तो उससे आपकी तैयारी जो है वो बेहतर होगी, या उसको अगर ज़्यादा आप इतनी मेहनत नहीं कर सकते तो कम अज़ कम एक हाईलाइटर खरीदें और उस हाईलाइटर की मदद से जो इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हाईलाइट करें, ताकि जब दूसरी दफ़ा आपको वो बुक पढ़नी पड़े तो आप वो हाईलाइटेड जो एरियाज हैं सिर्फ उनको स्टडी करें, और आपके कॉन्सेप्ट जैसे ही आप उसको पढ़ते जाएंगे क्लियर होते जाएंगे, चूँकि पहली दफ़ा आपको आपने उसको बड़ी डिटेल के साथ पढ़ा होगा। उसके बाद जनाब ये जब आप पढ़ लेंगे तो उसके बाद अगला स्टेप है जी बीए का, जो अब तो खैर बीए नहीं होता, अब उसको हम बैचलर डिग्री नहीं कहते, लेकिन बहरहाल इसकी बुक्स जो हैं वो मिल जाती हैं मार्केट से। एक है जी इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल साइंस, ये पहला हिस्सा है, ये डॉक्टर मोहम्मद सरवर जो हैं उनकी इंग्लिश में आपको मिल जाएगी। इसी तरह दूसरे जो हैं वो मजहरुल हक हैं, उनकी आपको मिल जाएगी। मैं समझता हूँ कि मजहरुल हक की बुक जो है वो बहुत अच्छी है, बड़ी कंसेप्चुअल है, अगर आपको वो मिल जाए, उसका नाम है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस, तो वो अगर आपको मिल जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। सरगोधा से मिल जाती है यकीनन, बाकी शहरों से भी मिल जाएगी, और दूसरी इंग्लिश में, ये दोनों इंग्लिश में। और अगर आप उर्दू पढ़ना चाहते हैं तो मेरी ख्याल तो ये है कि आप अंग्रेज़ी में स्टडी करें। मजहरुल हक की बुक अच्छी है, डॉक्टर सरवर की भी बहुत अच्छी है, लेकिन थोड़ी सी मुश्किल है। तो अगर आप मजहरुल हक साहब की बुक जो है उसको खरीदते हैं और उसको पढ़ते हैं तो उसी तरह उसके इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उनको आप हाईलाइट करते जाएं। और एक बात आपने जहन में रखनी है कि जो हमने इंट्रोडक्शन टू सिविक्स में पढ़ा था फर्स्ट ईयर में, उसी की एक्सपेंशन है ये इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल साइंस, उसी उन्हीं कॉन्सेप्ट को हमने यहाँ पर थोड़ी सी मजीद डिटेल में जाके डिस्कस किया है। अब ये क्यों ज़रूरी है, यहाँ पे ये जो इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल साइंस मैं आपको कह रहा हूँ कि आप पढ़ें, ये क्यों ज़रूरी है, इसकी बुनियादी रीज़न ये है कि जब आप कमीशन में जाते हैं तो आपसे एक्सपेक्ट ये किया जाता है कि आपने कॉलेजेस में जाके पढ़ाना है, और कॉलेजेस में क्या पढ़ाया जाता है, सिविक्स पढ़ाई जाती है, पाकिस्तान स्टडीज़ पढ़ाई जाती है, और ये पढ़ाया जाता है पॉलिटिकल साइंस पढ़ाई जाती है मास्टर अपना इस लेवल पे, बीए लेवल पे। तो
ये जो बीए की सतह पे या एफए की सतह पे, एफए एफएससी की सतह पे जो किताबें पढ़ाई जाती हैं, उन पे तो आपको ग्रिप होनी चाहिए, वो आपको अच्छी तरह उनकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए, तो वो आप ज़रूर उनको खरीदें। और उसका दूसरा हिस्सा जो है, और हाँ, अगर आप उर्दू में लेना चाहें तो जहरी बात है, अगर आप उर्दू में खरीदना चाहें तो उसका भी मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। ये फारूक मलिक साहब की एक बुक है जो इंट्रोडक्शन टू या तारुफ सियासियात के नाम से है, और इसी तरह इम्तियाज़ अहमद मलिक, जो इम्तियाज़ अहमद खान है, उनकी एक बुक है। ये दोनों किताबें उर्दू में बहुत अच्छी हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। इनसे भी अगर आप कॉन्सेप्ट अंग्रेजी में अच्छी तरह क्लियर नहीं हो रहे तो यहाँ से आपको वो कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छी तरह मिल जाएंगे। तो फोर्थ ईयर जो है उसमें हम जो बुक पढ़ाते हैं उसमें कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूएसए है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूके है, यूनाइटेड किंगडम है, इस तरह स्विस कॉन्स्टिट्यूशन और पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, ये चार कॉन्स्टिट्यूशन उसका हिस्सा है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन भी आपको, ये मजरुल हक साहब की बुक जो है उसका फर्स्ट पार्ट भी है और सेकेंड पार्ट भी है, सेकेंड पार्ट भी आप वही खरीद लें। इसी तरह डॉक्टर सरवर साहब की जो है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के नाम से, वो भी आपको मिल सकती है, पॉलिटिकल सिस्टम के नाम से वो भी आपको मिल सकती है। इसी तरह ये जो दूसरे साहबान हैं दोनों, फारूक मलिक साहब और इम्तियाज़ अहमद खान साहब उर्दू में, उनकी भी ये बुक्स फोर्थ ईयर के हवाले से मिल जाती है। तो इनको, ये चारों कॉन्स्टिट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन है, और इनमें से आपसे बहुत सारे सवाल, आप यूं समझें कि ये चारों कॉन्स्टिट्यूशन जो हैं, मोर देन 20 क्वेश्चंस आपको इनमें से आपके आएंगे। तो इसलिए इन चारों क्वेश्चन, चारों जो कॉन्स्टिट्यूशन, इनको बड़ा थारोली आपने और कंसेप्चुअल स्टडी इनकी करनी है, ये बड़े अहम है। लो जी, ये हो गए हमारा फोर्थ ईयर तक, हमने फर्स्ट ईयर से शुरू किया, फर्स्ट ईयर की बुक पढ़नी है, सेकेंड ईयर की पढ़नी है, थर्ड ईयर की पढ़नी है और फोर्थ ईयर की पढ़नी है। ये चार बुक्स आपने पढ़ी तो आप यूं समझ लें कि आपका मोर देन 50% पेपर सॉल्व हो गए, अगर आपने इनको डिटेल के साथ पढ़ा, अगर आपने इनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर ली, अगर आपने इनको जिस तरह मैं कह रहा हूँ कंसेप्चुअल स्टडी की, थारोली इनको स्टडी किया, तो आप यूं समझें कि आपका काम हो गया, मोर देन 50% क्वेश्चंस आपके जो हैं वो सॉल्व हो जाएंगे इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है अल्लाह पाक से। अब उसके बाद जनाब, ये जब आपकी चारों बुक्स आपने पढ़ ली अच्छी तरह, तो उसके बाद आपने एमए के सिलेबस की तरफ आना है। अब एमए का जो सिलेबस है ना, इसमें पहले साल जो पेपर्स पढ़ाए जाते हैं, अब हमने ये सेमेस्टर सिस्टम में कुछ बच्चे होंगे, कुछ एनुअल सिस्टम के तहत पढ़ के गए होंगे, तो ये जो सेमेस्टर सिस्टम है उसमें तो पेपर्स की डिस्ट्रीब्यूशन और तरह से है, लेकिन मैं एनुअल सिस्टम के तहत जो किताबें आपको मार्केट से मिलेंगी, और मेरा ख्याल है वो आसानी से दस्तियाब हैं, क्योंकि जो सेमेस्टर सिस्टम में चीज़ें दी जाती हैं, चूँकि एक पेपर को चार चार पांच पांच हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता है, तो इसलिए वो उनको इकट्ठा करना और उनको कलेक्ट करना वो थोड़ा मुश्किल होता है। ये चीज़ें सारी जो हम सेमेस्टर सिस्टम में पढ़ाते हैं बीएस में, वो सारी एमए का वो सिलेबस जो मैं अभी बता रहा हूँ उसमें कवर हो जाती। तो वेस्टर्न पोलिटिकल थाट जो है ना, ये पहला पेपर है, इस पेपर को जो आप जो एनुअल सिस्टम के तहत लोग पेपर देते हैं उनमें पहला पेपर वेस्टर्न पोलिटिकल थाट का है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पेपर है। इसमें भी आप यूं समझ लें कि इसमें भी 10 से 15 क्वेश्चन आपके इसमें से आएंगे। तो इसमें ये जो हमारा सिलेबस है पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज का, ये है जी सोक्रेटिस से लेके कार्ल मार्क्स तक। इसमें प्लेटो भी आएगा, अरिस्टोटल भी आएगा, मैकियावेली भी आएगा, हॉब्स भी आएगा, इसी तरह जॉन बोदिन भी आएगा, जेरी बेंथम भी आएगा, मोंटेस्को आएगा, रोसो आएगा, लेनन आएगा, माउजे तोंग आएगा, ये ढेर सारे हैं, ये जो मैंने नाम आपको गिनवाए हैं ये सारे उसमें शामिल हैं। अब अगर इनमें आप चाहते हैं कि इनमें ये सारे पढ़ने तो चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि इनमें से भी थोड़ी सी कोई स्पेसिफिकेशन हो जाए, कोई मतलब जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम उनकी बात करें, तो इनमें से फिर आप ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हैं वो आप यूं समझें कि प्लेटो है, अफलातून जिसको हम कहेंगे, अरस्तु है, एरिस्टोटल कहेंगे, मैकियावेली है, हॉब्स है और मार्क्स, कार्ल मार्क्स है, ये ज़्यादा अहम है, इनसे मतलब ज़्यादा सवाल आते हैं, लेकिन बाकी भी गैर इंपॉर्टेंट नहीं, उनमें से भी एक आध सवाल जो है वो आ जाता है।
तो बहरहाल इन पे भी हम इनके इनके सवालात जो हम बनाएंगे बाद में, और इंशाल्लाह मैं एक दो दो तीन तीन फिलासफर्स करके आपको दूंगा, आप स्टडी करेंगे, और फिर मैं बकायदा लाइव ही आपसे एक टेस्ट लूंगा जिसमें आप मुझे बताते रहेंगे, मैं सवाल करता रहूंगा, आप मुझे बताएंगे कि उसका जवाब क्या है। तो इस तरह आपकी तैयारी भी होती जाएगी और जो है हम आगे भी बढ़ते चले जाएंगे। दूसरा अहम पेपर है जी मुस्लिम पोलिटिकल थॉट का, ये मुस्लिम पोलिटिकल फिलासफी का। अब मुस्लिम पॉलिटिकल फलासफी जो है उसमें हम बुनियादी तौर पर जो फिलासफर पढ़ते हैं उनमें फाराबी है, मावर्दी है, गजाली है, इब्ने खलदून है, शाह वलीउल्लाह है, अल्लामा इकबाल है, और इसके अलावा जो इंस्टीट्यूशंस हैं जो मुस्लिम इंस्टीट्यूशन है जैसे खिलाफत का इदारा है, कजा का इदारा है, स्टेट जो है इस्लामिक स्टेट, इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम या इस्लामिक पॉलिटी जो है वो क्या है, इसी तरह मुख्तलिफ जो इंस्टीट्यूशन है स्टेट, इसके सोशल जस्टिस क्या होती है इस्लाम में, सोशल जस्टिस का कॉन्सेप्ट क्या है और इकोनॉमिक जस्टिस का कॉन्सेप्ट क्या है, और इसी तरह के दूसरे जो इंस्टीट्यूशन जो स्टेट के इंस्टीट्यूशन होते हैं उन सब का जो तज़किरा है वो भी इसमें मौजूद है। लेकिन हमने यहाँ पे इन फिलासफर को ज़्यादा तरजीह देनी है क्योंकि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, और आप समझ लें कि अगर आपने ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थाट के बाद मुस्लिम पॉलिटिकल थाट कर लिया तो आपके 8 से 10 क्वेश्चन इसमें से आ जाने। तो अब इसमें भी अगर आप मज़ीद उसमें कुछ चाहते हैं कि उसमें मैं थोड़ा और बेहतर करूँ, थोड़ा और आपको बताऊँ, नैरो डाउन करूँ, तो उसमें फिर फाराबी है, मावर्दी है और तीसरा इब्ने खलदून है। ये तीन फिलासफर जो हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से अगर 8 सवाल मुस्लिम पॉलिटिकल फिलासफी में से आते हैं तो उसमें से 6 कम अज़ कम इनमें से आ जाएंगे, तो ये बड़े अहम हैं। उसके बाद तीसरा है जी कंपैरेटिव एंड डेवलपमेंटल पॉलिटिक्स, ये आप सबने पढ़ा है और इसमें इसकी भी आपने कंसेप्चुअल स्टडी करनी है, इसके वो जो मॉडल हैं ऑलमंड का मॉडल है या दूसरे मॉडल्स हैं उनको आपने बड़ी गहराई से देखना है, तसल्ली से पढ़ना है, तो ये भी एक अहम टॉपिक है। उसके बाद इंटरनेशनल रिलेशंस, इंटरनेशनल रिलेशन का जो सब्जेक्ट है ये मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के पहले जो साल पढ़ाए जाते हैं सब्जेक्ट कंपल्सरी पेपर में, और ये प्रकाश चंद्र की बुक जो है इसके हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है, अगर वो आपको मिल जाए तो उसमें बेसिक कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपको मिल जाएंगे। फिर अगला पेपर जो है वो है पोलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डिवेलपमेंट इन पाकिस्तान, ये 5वां पेपर है, यानी पॉलिटिकल डेवलपमेंट आप कह लें, ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान कह लें, ये है। अब इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट भी है और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है पाकिस्तान 1947 से लेके 2022 तक, जब तक आपका पेपर नहीं होता उस वक्त तक क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई, यानी आपने तमाम ईराज जो हैं कैद आजम से लेके लियाकत अली खान, ख्वाजा नाजमुद्दीन, और उसके बाद जो वो 8 साल का पीरियड है जिसमें 5-6 वज़ीरे आज़म आए, फिर अयूब खान का पीरियड, फिर उसके बाद यहिया खान, फिर भुट्टो साहब, फिर ज़ियाउल हक, फिर उसके बाद ये बेनज़ीर और नवाज शरीफ का अदल बदल 90s का इरा, फिर मुशर्रफ, परवेज मुशर्रफ, उसके बाद जरदारी साहब का पीरियड, और उसके बाद फिर नवाज शरीफ और फिर खान साहब का पीरियड। ये सारे पीरियड्स जो हैं इनमें आपको मेन मेन चीज़ें जो हैं ये कोई भी पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की बुक आप खरीद लें तो उसमें ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी बड़ी आसानी से। ये कहानियां हैं और हाईलाइट करते जाना है आपने, ये बात मैंने पहले आपको बताई है, अगर हाईलाइट नहीं करेंगे तो दोबारा ये सारा नहीं पढ़ा जाएगा, हाईलाइट करते जाना है हर एक चीज़ को। तो ये इसके लिए अगर मैं आप बुक कहेंगे तो बुक जो है इसके लिए जो सबसे अहम बुक है वो हामिद खान की बुक है कॉन्स्टिट्यूशनल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने पब्लिश की है और ये बड़ी अहम किताब है, इसमें बहुत बड़ी मतलब आप कह लें कि एक बड़ी कंप्रिहेंसिव बुक है जो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल हिस्ट्री को कवर करती है, तो इसको आपने देख लेना है। या अगर उर्दू में आप लेना चाहें तो फिर ये जहन में रखिए कि मास्टर लेवल की आपने जो भी किताबें लेनी है ना, ये अगर आपको, और ये याद रखे मैं बार बार कह रहा हूं कि आपने गाइड नहीं लेनी, ये जो गाइड्स हैं ये जो ठेके पे लिखवाई जाती हैं या ये जो आपको दानियाल और इधर उधर की गाइड्स मिलती हैं डोगर सन्स और फलां की, ये बिल्कुल इस कमीशन के पेपर के लिए ये बिल्कुल आपको मिसलीड करेंगी और आप कभी भी पास नहीं हो सकते इनको पढ़ के। तो आपने क्या करना है, बुक्स लेनी है,
डॉक्टर मोहम्मद आजम चौधरी, ये बड़ा एक अहम नाम है, कराची यूनिवर्सिटी के ये प्रोफेसर हैं और इन्होंने तकरीबन ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट पे बुक्स लिखी हैं। तो इनकी बुक्स जो हैं अगर उर्दू में आपने लेनी है तो वो आप तसल्ली से ख़रीद लें, वो आपको मेरे ख्याल है बहुत ज़्यादा फेवरेबल होंगी और बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। अब आते हैं जी पार्ट टू की तरफ। पार्ट टू जो है उसमें भी 5 पेपर होते हैं, लेकिन उसमें 2 कंपलसरी पेपर होते हैं। हमने सिर्फ कंपलसरी पेपर ही देखने हैं, बाकियों को हमने टच नहीं करना, क्योंकि जो ऑप्शनल पेपर होते हैं वो तो बहुत सारे बच्चों ने कोई ऑप्शन लिया होता है, किसी ने दूसरा लिया होता है, तो ये पॉसिबल नहीं है कि पेपर सेटर उसमें से पेपर बनाए। उसने वही बनाना होता है, वहीं से उसी कोर्स में से उसने पेपर बनाना होता है जो सब ने पढ़ा होता है। तो लिहाजा ऑप्शनल की गुंजाइश नहीं, ऑप्शनल का हम जिक्र नहीं करेंगे, उसको पढ़ेंगे भी नहीं। सिर्फ हमने ये देखना है, एक तो पाकिस्तान मूवमेंट, ये 1857 से लेके 1947 तक, ये एक बड़ा अहम पेपर है। इसमें जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं वो भी आपने थारोली देखनी है, और जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है यानी 1861 का जो एक्ट है उससे लेके फिर 61 का एक्ट, फिर उसके बाद 1892 का, फिर 1909 का, फिर 1919 का, फिर 1935 का, और फिर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, और उसके बाद फिर पाकिस्तान बन गया। पाकिस्तान बनने के बाद की जो आईनी डेवलपमेंट है, आईनी जो तरक्की है, वो हम पहले एक पेपर में पढ़ चुके हैं, बीए में भी हम उसको देख चुके हैं, तो इसलिए वह आगे फिर ऑलरेडी हम कर चुके हैं। तो अब यहाँ पे ये चीज़ बड़ी अहम है कि हमने पाकिस्तान मूवमेंट का अगर आपने पेपर सॉल्व कर लिया, आपने इसको थारोली पढ़ लिया, तो आप यूं समझे कि 10 क्वेश्चन आपके और हो गए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको साथ साथ इन पेपर्स की वर्थ बता रहा हूं कि इनकी इंपॉर्टेंस कितनी कितनी है। तो ये पेपर बड़ा है, मैं पाकिस्तान मूवमेंट का पेपर जो है इसमें आपने तैयारी अच्छी करनी है, और ये खास तौर पर जो पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान मूवमेंट का पेपर है, और जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट प्री पाकिस्तान एंड पोस्ट पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान की पैदाइश से पहले की और पाकिस्तान की पैदाइश से बाद की, ब्रिटिश इंडिया में क्या हुआ और फिर पाकिस्तान बना तो उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट कैसे हुई, ये पाकिस्तान स्टडीज के जो जिन्होंने अप्लाई किया हुआ है पाकिस्तान स्टडीज के लिए, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आप यूं समझें कि उनका पेपर, आप मोर देन 60% पेपर इन दोनों जगहों से आएगा। उसके बाद ज्योग्राफी ऑफ पाकिस्तान है, इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान है, उसमें से कुछ, और पाकिस्तान के जो फॉरेन रिलेशंस हैं उनमें उनसे कुछ आ जाएंगे। अदरवाइज बाकी सारे का सारा पेपर जो है ये इन्हीं दोनों जो एरियाज हैं, यानी पाकिस्तान मूवमेंट और पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान आफ्टर द इंडिपेंडेंस 1947 से लेके 2021 तक। उसके बाद जनाब कंपैरेटिव पॉलिटिकल सिस्टम्स हैं, ये बड़ा अहम सवाल और अहम पेपर है। ये इसमें यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन, यूनाइटेड किंगडम का कॉन्स्टिट्यूशन और स्विस कॉन्स्टिट्यूशन, ये तीन कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना, स्विट्जरलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन, ये तीन कॉन्स्टिट्यूशन आपने अच्छी तरह थारोली करने। ये हम बीए में भी पढ़ चुके हैं, बीए का जो सेकेंड पार्ट है उसमें भी यही होंगे। उसके बाद जनाब ये इस पेपर में भी स्पेशली इसमें भी यही है, और कुछ जो आप अगर इस इधर चले जाएं इसमें ये जो हमारा सेमेस्टर सिस्टम है तो उसमें ये कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन या पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ डेवलप्ड नेशन के नाम से ये पेपर हम पढ़ाते हैं, और एक डेवलपिंग नेशन के नाम से है, तो डेवलपिंग नेशन को आप छोड़ दें, इसको डेवलप्ड नेशन वाला जो पेपर है, या ये तीन कॉन्स्टिट्यूशन जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, यूएसए का, यूके का और स्विट्जरलैंड का, ये तीन कॉन्स्टिट्यूशन। अब चाइना का भी इसको याद रखें कि चाइना भी अब चूंकि अब इन है, तो चाइना का कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको भी हमने देखना है, उसकी जो मौजूदा कॉन्स्टिट्यूशन जो इम्प्लीमेंटेड है अब चाइना में, उसको भी हमने देखना है कि उसके तहत जो है वो किस तरह चाइनीज गवर्नमेंट और चाइनीज स्टेट का स्ट्रक्चर जो है वो डिफाइन किया गया, तो थोड़ा सा उसको भी आपने देखना है, उसमें भी सवाल आ सकते हैं। ये इम्कान है, पहले कम ही आते हैं, लेकिन अब चूंकि वो इन है और अब तकरीबन सारी यूनिवर्सिटीज़ के कोर्सेज में उसको ऑप्शनल पेपर के तौर पर भी लिया गया, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने उसको कंपलसरी भी करार दे दिया है, तो इसलिए उसको कोशिश करें कि उसको भी आप कर लें। तो ये एक बड़ा अहम पेपर है। अच्छा जी, उसके बाद ये तो हो गया, मैंने सारा आपके सामने सिलेबस जो है उसको डिफाइन कर दिया, और ये सिलेबस जो है आपने अच्छी तरह इसको तैयार करना है। ये बड़ा अहम मैंने आपको नुकात आपके सामने रखे हैं, और यकीनन इनका जो है वो बड़ा
फ़ायदा है, और इनको आप अगर कर लेते हैं जिस तरह मैंने आपको तजवीज़ किया है, तो इससे बहुत सारा जो सिस्टम है आपका वो आसान हो जाएगा, हल हो जाएगा पेपर आपका। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ जो बड़ी अहम है, इसको भी आपने याद रखना है, और वो ये है कि आपने ये बिल्कुल नहीं भूलना, आप पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर दे रहे हैं या आप पाकिस्तान सिविक्स का पेपर दे रहे हैं या आप कैंडिडेट हैं पॉलिटिकल साइंस के, तीनों के लिए लाजमी है, ये शर्त है, आपने करनी है, आपने अखबार रोज़ पढ़ना है। और अखबार सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसमें जितने भी अहम अहम इवेंट्स होंगे उनकी आपने एक क्रोनोलॉजी बनानी है, उनको एक तरतीब के साथ एक रजिस्टर में आपने लिखना है, और उन इवेंट्स को आपने याद भी रखना है जब तक कि आपका पेपर हल नहीं हो जाता, जब तक कि आपका पेपर आपके सामने नहीं आता। उस दिन का अखबार भी पढ़ना है आपने, और जिस दिन आपने इंटरव्यू देने के लिए जाना है, अल्लाह करे आप सारे कामयाब हों, तो जिस दिन आप इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे उस दिन का अखबार भी आप पढ़ के जाएंगे। जी, आप आए कि ये आपने किस तरह, ये पैटर्न किस तरह बनाना है। आपने रोजाना की बुनियाद पे एटलीस्ट 200 से लेके 250 तक क्वेश्चन जो है ना, वो चाहे उनको हाईलाइट करें या चाहे उनको किसी अलहदा सेपरेट एक रजिस्टर में दर्ज करें, क्वेश्चन लिखें, एक स्टेटमेंट लिखें और उसके सामने उसका राइट आंसर जो है वो लिख दें। और ये आपने एक अपना एक स्केड्यूल बनाना है, एक शेड्यूल बनाना है, और उसमें रोजाना की बुनियाद पे भी आप तय कर लें कि आपने कम से कम 200 और ज्यादा से ज्यादा आप 250-300 जितने भी क्वेश्चंस कर सकते हैं वो आपने रोजाना। अब अगर वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट को आपने शुरू किया है तो उसमें से आप करेंगे, फिर मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट, जैसे जैसे आप पेपर्स बढ़ाते आगे पढ़ते जाएंगे तो उनमें से ये क्वेश्चंस आपने तैयार करते रहें। और रोजाना कम अज कम, फिर मैं दोहराता हूँ, कम अज कम रोजाना आपने 3 घंटे जरूर स्टडी करनी, और वो शेड्यूल स्टडी हो, आपने एक टाइम टेबल तरतीब देना है, उस टाइम टेबल के मुताबिक आपने उसको उसको स्टडी को अपना जारी रखना है। अब बात आखिर में आ गई सोर्सेज की, फिर मैं दोहराऊंगा, मैं बार बार कह रहा हूं कि जो सोर्सेज हैं वो रिलायबल सोर्सेज आपने इस्तेमाल करने हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप ये चाहते हैं कि आपका रिजल्ट अच्छा आए, आपका पेपर अच्छा हो, तो फिर आपको जिन सोर्सेज के जरिए आपने तैयारी करनी है वो सोर्सेज रिलायबल होने चाहिए। कभी भी गाइड्स नहीं लेनी, मैं गाइड्स को डिनाई नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि उनको जब आप शुरू में स्टडी करेंगे तो बिल्कुल नहीं पढ़ना, एंड पे आप अगर लेना चाहते हैं तो बेशक एंड पे जाके उसको लें और उसको देखें, उसमें से फिर आपको पता चलेगा कि कौन सी गलतियां इसमें लिखी हुई हैं और कौन सी नहीं है। मैंने उस बुक में तो ये पढ़ा था और उस बुक में ये पढ़ा। जी तैबा, मैं आपका क्वेश्चन लेता हूं, बस 2 मिनट मुझे दें। तो सोर्सेज जो हैं वो बुक्स हैं जो ऑथेंटिक ऑथर्स की लिखी हुई हूँ और जो ऑथेंटिक पब्लिशर जो है उसकी पब्लिश हूँ। तो जैसे मैंने आपको अर्ज किया है कि बुक्स लेनी है हर सब्जेक्ट की सेपरेट, ये 7 सब्जेक्ट मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किए हैं, ये 7ों के 7ों सब्जेक्ट की आपने अलहदा बुक्स लेनी है। ऑथर्स के नाम भी मैंने आपको बता दी, उर्दू में लेनी है तो डॉक्टर आजम चौधरी की ले लें, इंग्लिश में लेनी है तो ये पाकिस्तान मूवमेंट की है, हसन अस्करी रिजवी साहब की बुक है, एक स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान इश्तियाक अहमद कुरैशी साहब की बुक है, इसी तरह बेशुमार बुक्स हैं जो बड़े बड़े बेहतरीन ऑथर्स जो हैं उनकी लिखी हुई हैं, तो उनको बुक्स को इस्तेमाल करना है आपने। फिर उसके बाद आप वीडियो भी, जब आप बुक्स पढ़ लें उसके बाद आप बेशक यूट्यूब पे जो अच्छे टीचर्स हैं अवेलेबल हैं वीडियोस बहुत सारी, तो उनको भी आप वॉच करें उनको भी, लेकिन ये सेकंड लेवल पे होना चाहिए, पहले लेवल पे नहीं। पहले लेवल पे आपने बुक्स पढ़नी है और फिर आपने इंटरनेट सोर्सेज जो हैं उनको भी इस्तेमाल करना। और इंटरनेट में बुनियादी तौर पर जब हम चीज़ों को गूगल करते हैं तो गूगल बहुत सारी चीज़ें आपके सामने रख देता है, अब उसमें से कौन सी ऑथेंटिक है और कौन सी ऑथेंटिक नहीं है इसका फैसला हमने खुद करना होता है, व्यूअर ने करना होता है। तो अगर कोई ऑथेंटिक पब्लिकेशन है, किसी रिसर्च जर्नल का आर्टिकल आप देख रहे हैं या जो भी उस पर अपलोडेड जो डॉक्यूमेंट आप देख रहे हैं वो किसने पब्लिश किया है और उसका राइटर कौन है, ये डिसाइड करना ये आपका काम है, आपने देखना है उसको, आप परखेंगे कि ये इसका पब्लिशर कौन है और इसका आथर कौन है, ये दोनों चीज़ें अगर आपको अंडरस्टैंड करती हैं कि ये अच्छे हैं तो फिर आप उस मटीरियल को इस्तेमाल करें, अदरवाइज आप उसको भी इस्तेमाल नहीं करें। तो ये चीज़ें जो हैं एंड पे, फिर एक दफ़ा मैं कि आपने थारोली पढ़ना है, 200 से 250 क्वेश्चन रोजाना जो हैं उनको आपने तैयार करना है,
हाईलाइट करें बुक्स पे, या फिर सेपरेट उसको कर लें। अखबार रोजाना पढ़नी है, उसमें से भी आपने नोट्स लेने हैं, सिर्फ अखबार पढ़ के रख नहीं देनी, नोट्स लेने हैं तरतीब के साथ, रोजाना की अखबार में से 20-25 जितने भी आप उसमें से नए इवेंट्स आते हैं, और खास तौर पे अगर एडिटोरियल आप पढ़ेंगे तो उसमें से आपको बहुत सारा नॉलेज जो है वो मिलेगा, और जो अंडरस्टैंडिंग करंट अफेयर के हवाले से आपको होगी तो उसको भी आपने जरूर देखना है जी। अब मेरी तरफ से इट्स फाइन, मैंने चीजें जो समझानी थी आपको समझा दी हैं। अब अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो जरूर। इस पे तैबा मैं बकायदा तैयारी करके इसको आपकी आपको बताऊंगा, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन आते नहीं है। इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो इसमें पेपर्स में नहीं आते। पेपर में दो तरह के क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चंस वो होते हैं जो कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं, जो कॉन्सेप्चुअल्स होते हैं, और दूसरे वो होते हैं जो रट्टा पे होते हैं, जिनको आपको यानी किसी की डेट ऑफ बर्थ हो गई, किसी का वफात का डेट पूछ लेते हैं, किसी इवेंट का की डेट पूछ लेते हैं, इस तरह के। लेकिन ये सवाल थोड़े होते हैं, मोस्टली जो क्वेश्चंस होते हैं वो रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन होते हैं और कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं। तो आप कोशिश ये करें कि आप कंसेप्चुअल स्टडी करें। मैं आपको इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो क्लियर करूंगा, बताऊंगा चीज़ें कि किस तरह आप इसको बेहतर कर सकते हैं, और हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पे भी आपको डिफ़िकल्टी आती है उसमें मैं आपके साथ इंगेज हो जाऊँ और आपको जो अच्छी तरह जो चीज़ें हैं उनको बताऊँ। लेकिन जितने भी सवाल जब उनको एड्रेस करना होता है तो उससे पहले जहरी बात है एक प्रॉपर तैयारी जो है उसकी ज़रूरत होती है, और इस तरह के क्वेश्चन पहली बात तो आते नहीं है, और अगर आए भी तो कोई एक दो क्वेश्चन होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपकी क्वेरीज जो हैं उनको ज़रूर एड्रेस करूंगा इंशाल्लाह, और हम इन चीज़ों को ज़रूर सॉल्व करेंगे जी। एनी अदर क्वेश्चन प्लीज़। जी आप क्वेश्चन करें, इससे रिलेटेड तैयारी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं आपके जेन में, अगर यहाँ पे कोई एम्बिग्विटी है, अगर यहाँ पे कोई क्लैरिटी आपको चाहिए तो उस हवाले से आप पूछें, मैं इंशाल्लाह जरूर उसका जवाब देता हूँ जी। थैंक यू सो मच। जी आई एम वेटिंग फॉर योर क्वेश्चंस, लेकिन ये इसी सेशन से मुतल्लिक क्वेश्चंस हूँ, वो जब हम किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे एक बुक पे बात करेंगे, वेस्टर्न थॉट पे करेंगे या मुस्लिम थॉट पे करेंगे या पाकिस्तान मूवमेंट पे करेंगे, तो उस हवाले से फिर जब आपकी क्वेरीज होंगी तो वो इंशाल्लाह मैं ज़रूर उसको एड्रेस करूँगा जी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सारा सारा उसमें होगा। मैं इवन क्वेश्चंस बना के वो डिस्कस करूंगा, आपके सामने रखूंगा, फिर हम बैठ के सारे उसको सॉल्व करेंगे। आप बज़रिया चैट मुझे बताएंगे कि जी ये क्वेश्चन जो है इसका ये जवाब है, अगर ठीक हुआ तो इट्स ओके, और अगर सही नहीं हुआ तो मैं उसका सही जवाब बताऊंगा, और इस तरह हम क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। मेरे जहन में बड़ी प्लानिंग है, असल में ये जो इसकी टेक्निकलिटीज़ हैं उनकी मुझे थोड़ी प्रॉब्लम है, तो इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ ये चीजें भी सॉल्व हो जाएंगी इंशाल्लाह, तो अल्लाह बेहतर करेगा। जी मैंने बताए हैं अंसर साहब, मैंने बताए हैं एमए के जो कंपल्सरी पेपर हैं, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है, मुस्लिम पॉलिटिकल थॉट है, कंपैरेटिव एंड डेवलपमेंटल पॉलिटिक्स है, इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान, ये पांच पेपर्स हैं पार्ट वन में, और जो सेकंड पार्ट के कंपल्सरी पेपर हैं उनमें पाकिस्तान मूवमेंट है और कंपैरेटिव पॉलिटिकल सिस्टम, जिसमें यूएसए, यूके और स्विस का मैंने कहा है कि स्विस जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये तीनों आपने करने हैं। जी इंशाल्लाह पास पेपर जो है उनकी हम करेंगे, मैं वो कलेक्ट कर रहा हूँ, जैसे ही मुझे मिलते हैं तो फिर मैं इंशाल्लाह उनकी डिस्कशन आपके साथ करूँगा और बेहतरीन तरीके से होगा। नहीं वेबसाइट्स जो है ना, इसीलिए मैं कहता हूँ ना कि वेबसाइट्स जो है उनको आप अगर फॉलो करेंगे तो जहरी बात है वो वहाँ पे भी हमारे जैसे लोग ही बैठे होते हैं जो आंसर कर रहे होते हैं, तो वेबसाइट्स के आंसर मैंने यही कहा ना कि जब आप ऑथेंटिक वेबसाइट जो है उसको नहीं खोलेंगे तो वो आंसर रिलायबल तो नहीं होगा। हमें
ये खुद तय करना होता है कि कौन सा जवाब जो है वो दुरुस्त है और कौन सा नहीं है। और उसके लिए हमें जो मटेरियल को चेक करने के लिए वेबसाइट्स, तो मैं भी बना सकता हूँ, आप भी बना के बैठ सकते हैं वेबसाइट्स को। जरूरी नहीं कि उस पर हर चीज ऑथेंटिक पड़ी है, उसमें भी बहुत सारी गलतियां हैं। तो इसलिए वो तय करना कि कौन सी वेबसाइट जो है वो रिलायबल है और कौन सी ऑथेंटिक है। वो अब देखें, विकिपीडिया यूज नहीं होता पाकिस्तान में HEC की तरफ से। विकिपीडिया हम बतौर रेफरेंस इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो बैंड है। इसलिए कि उसमें चूंकि वो एडिट किया जा सकता है, उसमें अमेंडमेंट की जा सकती है, कोई भी उसमें कुछ लिख सकता है, तो वो फिर इसलिए एप्लीकेबल नहीं है। तो जो ऑथेंटिक मटेरियल होता है हमने उसको ही लेना होता है, और वो हम तय कर लेते हैं, पता चल जाता है। जब आप इस प्रोसेस में पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा। जी इंटरव्यू, इंशाल्लाह इंटरव्यू जब मौका आएगा तो इंटरव्यू के लिए भी आपको तैयार करूंगा और सारी चीजें बताऊंगा, टिप्स भी दूंगा। और मैं ये तो अब नहीं बता सकता कि मैं उसमें किस तरह आपको फैसिलिटेट कर सकता हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोशिश करूंगा आप सबका पहला टेस्ट पास करें, ये जरूरी है। वो दूसरा पार्ट है, उस वक्त हमारे पास टाइम होगा तो इंशाल्लाह हम उस वक्त उस पर बात करेंगे और उसके लिए भी अच्छी तैयारी करेंगे। असल में आज थोड़ा सा मसला था, इस वजह से ये प्रॉब्लम हुई। आइंदा इंशाल्लाह मैं इसको बेहतर तरीके से करूंगा और बेहतर रिस्पांस आएगा। इंशाल्लाह आप फिक्र ना करें, बेहतरीन होगा। जी ठीक है नाजिम, इंशाल्लाह जज़ाकअल्लाह, आप सबका शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे। असल में आज का सेशन 8 बजे मैनेज था, तो वो कोई टेक्निकल ऐसी प्रॉब्लम्स हुई कि उस टाइम पे नहीं हो सका, तो फिर ये नए सिरे से मैंने उसको किया ताकि हम कुछ ना कुछ ज़रूर कर लें। आइंदा इंशाल्लाह मैं टाइम आपको बता दिया करूँगा कि इस टाइम पे हमने क्या डिस्कस करना है, मैं वो व्हाट्सएप के ज़रिए आपके ग्रुप्स में शेयर कर दूँगा और फिर मैं उसी वक्त जो है बरह रास्त ऑनलाइन हो के आपसे जो बातचीत होनी हुई वो इंशाल्लाह करेंगे। तो अगर आप कोई क्वेश्चन नहीं है तो फिर हम इसको एंड करते हैं इंशाल्लाह। ये सारा तरतीब वाइज मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, इनको आपने जहन में रखना है और इसी तरीके से आपने तैयारी करनी है, और यकीनन अगर आप तैयारी करेंगे इस तरीके से तो कामयाबी इंशाल्लाह आपके कदम चूमेंगी। जी इशरत फातिमा, मुझे आपकी सवाल की समझ नहीं आई, अगर आप दोबारा लिख दें तो मैं उसको रिस्पॉन्ड करूं। जी मेरा ख्याल है अब सवाल कोई नहीं है, तो इसलिए अब हमें नहीं, अब DPIR में क्लासेस मैं नहीं लूँगा अगर आपका ये सवाल है तो, क्योंकि अब मैं वहाँ पे नहीं हूँ। और लहरी बात है, जब आप किसी जगह का हिस्सा नहीं होते तो फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज चेंज हो जाती हैं। तो बहरहाल मैं यहीं पे इसी फोरम पे ही आपसे मुखातिब हो सकता हूँ और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं उसको अपने बच्चों तक उसको यूटिलाइज करना चाहता हूँ। और इंशाअल्लाह हम इसको बहुत बेहतर तरीके से करेंगे और अल्लाह पाक इसका हमें रिवार्ड भी देगा, रिस्पांस भी देगा। तो थैंक यू सो मच, अल्लाह आप सबको खुश रखे। जी रजा काजमी की पाकिस्तान, जो पाकिस्तान स्टडीज़ की बुक है वो अच्छी है, बड़ी ऑथेंटिक बुक है, वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने पब्लिश की है, वो भी आप ले सकते हैं, वो भी अच्छी है, लेकिन उसमें हर चीज़ जो है वो कवर नहीं है। वो चूँकि पाकिस्तान स्टडीज़ के हवाले से लिखी हुई है तो इसलिए वो थोड़ी कंप्रिहेंसिव नहीं है। मैं चीज़ चाह रहा हूँ कि आप पाकिस्तान स्टडीज़ के लिए भी और पॉलिटिकल साइंस के लिए भी और स्विस के लिए, तीनों के लिए जो सब चीज़ें हैं वो ऐसी करें जो तीनों तरफ आपका फ़ायदा हो। तो
ये दोनों बुक्स जो हैं पाकिस्तान मूवमेंट पे, जैसे मैंने आपको पहले भी बताई हसन इसकी रिजवी साहब की बुक है वो ले लें, इसी तरह इधर जो है इसकी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान या कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिकल डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान, उस हवाले से आप हामिद खान की बुक ले लें, ये बड़ी अच्छी बुक्स हैं और बड़ी डिटेल हैं, कंप्रीहेंसिव हैं, तो उससे बहुत सारे जो चीज़ें हैं वो आपको पढ़ने को मिलेंगी। और यकीनन अगर ये आप कर लेते हैं तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान स्टडी का मोर देन 60% पेपर आपका सॉल्व हो जाता है, और अगर पॉलिटिकल साइंस का भी 50% जो है वो हो जाता है। तो आप कोशिश करें बेहतर तरीके से इन सारी चीज़ों को करने की, अल्लाह ताला इंशाल्लाह ज़रूर हमारा मददगार होगा और आप ज़रूर कामयाब होंगे, लेकिन अपना अपने आप को डिसहर्ट नहीं करना और कोशिश करनी है कि मुसलसल आप अपनी पढ़ाई जो है उस पर तवज्जो देते रहें और टाइम वेस्ट ना करें। अब आपके पास टाइम वेस्ट करने के लिए नहीं है, आपने पढ़ना है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है और पढ़ाई करनी है, और टाइम मैनेजमेंट जो है ये बड़ा काउंट करती है। इसको आप सिर्फ ये ना समझें कि हम आखिरी चार दिनों में बैठ के पढ़ लेंगे तो पास हो जाएंगे, नहीं, आप देखें हज़ारों की तादाद में हैं और उनका उनके साथ आपने कम्पीट करना है, और आप बेहतर तरीके से कम्पीट इसी सूरत में कर सकते हैं जब आप अपने टाइम को सही तरीके से मैनेज करेंगे। टाइम मैनेजमेंट अब आपके हाथ में है, मेरा काम आपको मोटिवेट करना है, मेरा काम आपको फैसिलिटेट करना है, और इंशाल्लाह मैं करूंगा, जहां जहां पे मेरी जरूरत होगी मैं आपके साथ खड़ा होऊंगा, लेकिन जो चीजें आपके करने की हैं वो आपने करनी है। सो थैंक यू वेरी मच, अल्लाह ताला ब्लेस यू ऑल, और इंशाल्लाह अगले किसी दिन मजीद किसी अच्छी बहस के लिए किसी अच्छे टॉपिक पे बात करेंगे। मेरी ख्वाहिश है कि हम पहले वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी जो है उसी पे बात करें, तो इंशाल्लाह उस पे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पेपर अरेंज हो जाए उस हवाले से, तो फिर हम इंशाल्लाह न सिर्फ उस पे मुख्तलिफ टॉपिक्स जो हैं उन पे बात करेंगे बल्कि कोशिश करेंगे कि पेपर भी कोई लेके उसको भी सॉल्व करें। तो आप कोशिश करें कि ये जो वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलासफर्स हैं जिनका मैंने आपको जिक्र किया है, सोक्रेट्स है, जॉन बोडिन है, जेरी बेंथम है, मोंटेस्को है, रोसो है, और इसी तरह माउजेतुंग है, प्लेटो है, अरिस्टोटल है, मैकियावेली है, हॉब्स है, मार्क्स है, इनको आप पढ़ें, एक वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलासफी की बुक ले लें उसको आप पढ़ें, और फिर इस पे हम एक दिन मैं क्वेश्चन बनाऊंगा इस पे, और फिर इंशाल्लाह इस पे हम डिस्कशन करेंगे, बल्कि क्वेश्चन पेपर जो है वो सॉल्व करेंगे, उससे जितने भी पॉसिबल हो सके क्वेश्चन तमाम पॉलिटिकल फिलासफर्स के वो मैं कोशिश करूंगा कि बनाऊं, जो एक्सपेक्ट भी हो सकते हैं, एक्सपेक्टेड भी हो सकते हैं कि इम्तिहान में आ जाएं, तो आप कोशिश करें कि हम उन क्वेश्चन को आप सॉल्व करें, आप इतना पढ़ लें कि वो सॉल्व हो जाएं, आप खुद इस पोजिशन में हो कि वो सॉल्व कर लें। जी मैं होता हूँ, लेकिन ये इस तरह की चीज़ें यहाँ पे तो नहीं बताई जा सकती, वो जब वक्त आएगा इंशाल्लाह तो ज़रूर कोशिश करेंगे आप सबको बेहतर, अल्लाह ताला आपको बेहतर से बेहतर करे, और मेरी यही ख्वाहिश है कि आप सब कामयाब हों। और पिछली दफ़ा मेरे साथ कुछ बच्चे अटैच थे तो अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से 70% तो हो गए हैं, पास हो गए हैं, लेक्चरर हो गए हैं बल्कि, तो मेरी ख्वाहिश थी कि चलो आप लोग जो हैं जो बाकी कोशिश कर रहे हैं काफ़ी, अल्लाह ताला बाकियों को भी बाइज़्ज़त रोज़गार दे, तो यही मेरी ख्वाहिश है, और कोई मुझे और आपकी दुआओं की ज़रूरत है, अदरवाइज़ मुझे कोई अदरवाइज़ तो मैं अकेडमी यहाँ पर मुझे ऑफर भी हुई, अकेडमी बना के बैठ जाता और वहाँ पर पैसे कमाता, तो ऐसी कोई शर्त नहीं है, सिर्फ आप लोगों के लिए है, और अल्लाह ताला आपको भी कामयाब करे और मुझे भी अपने मकसद में कामयाब करे। थैंक यू सो मच, अल्लाह ब्लेस यू ऑल, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो जी, थैंक यू सो मच, अल्लाह ब्लेस यू ऑल, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, मैं आपको मैसेज कर दूंगा, फिर उस टाइम पे मैनेज कर लेंगे इंशाल्लाह।